Student, I hope you all are well. In our previous video, we have already discussed about the democracy definition and four features, and that we have already discussed very deeply about China, Mexico, Pakistan, and Fiji, Estonia, okay, and Saudi Arabia, Zimbabwe. So many countries we have discussed according to the features. Okay, so now we will discuss that is very important, and this is the second part of this chapter, means why democracy. So in this video we will discuss only the demerits of democracy, because every coin has two sides. There are some benefits and there are some disadvantages also. Okay, so firstly we will discuss the disadvantages of democracy, demerits of democracy, and arguments against democracy. Okay, in your book page number 32, here is written arguments against democracy. Okay, so the firstly, leaders keep changing in democracy. This leads to instability. Okay, instability, do you know what is the meaning of instability? Meaning there is no stable. Every 5 year, after 5 year interval, we are organizing every 5 year, after 5 year we are organizing election. So on that time, sometime one party win the election, sometime another party. So this type of conditions, leaders keep changing in democracy. So it is leads to instability bani rehti hai, theek hai? And it also about a political competition and power play. Okay, if we talk about there is no scope for morality ka yahan pe koi wo role nahi rehta, kyunki sare kya hai एक कंपटीशन है, पॉलिटिकल गेम को की तरह इसको लेते हैं, और यहाँ पे पावर प्ले ज़्यादा चलती है. जिसके पास पैसा है वो ज़्यादा वोट ले लेता है, बाय कर लेता है ना, तो ऐसे है. तो मोरलिटी रेट कहीं ना कहीं जो स्कोप है मोरलिटी का वो डाउन हो जाता है, ठीक है. द थर्ड फीचर इज द थर्ड डीमेरिट इज मैनी पीपल हैव टू कंसल्टेड इन डेमोक्रेसी दैट लीड्स टू डिले. ओके, जो क्या है, सो मैनी पीपल हैव टू बी कंसल्टेड इन डेमोक्रेसी दैट इज लीड टू डिले. जो डिसीजन होते हैं बहुत डिले होते हैं, एवरी थिंग इज वेरी डिले. मीन्स जब भी कोई डिसीजन लेना होता है तो बहुत सारे पर्सन्स के थ्रू वो जाता है. तो इट्स अ वेरी लॉन्ग प्रोसेस. समटाइम इट्स गुड फॉर सम डिसीजन, बट मोस्ट प्रोबली इट इज़ वेरी वेरी डिले. तो वहाँ पे वो नहीं, आपने सुना होगा सनी देओल ने एक फिल्म में कहा हुआ है डायलॉग, तारीख पे तारीख ना. मीन्स देयर आर सम रूल एंड रेगुलेशंस अकॉर्डिंग टू दैट. सम डिसीजन आर वेरी डिले अकॉर्डिंग टू द डेमोक्रेसी. सो दिस इज आल्सो अ डीमेरिट ऑफ डेमोक्रेसी. सो कम ऑन द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज इलेक्टेड लीडर्स डोंट नो द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द पीपल, सो इट लीड्स टू बैड डिसीजन. ओके, मीन्स इलेक्टेड लीडर्स दे आर नॉट सिटिंग नियर द नॉर्मल पब्लिक. ओके, सो समटाइम दे टेक अ decision that are not good for the society. Okay, so that's why sometime democracy elected leaders don't know the interest of the public, don't know the situation of the public, and it leads to a bad decision. Sometime wo galt decision le lete hain, that impact are bad on society. Okay, so next is it is based on electoral competition, so it leads to corruption. So corruption, you know very well, democracy leads to corruption, for it is based on electoral competition. जो लोग हैं वो उनका सिर्फ एक ही एम होता है, they want the elections. Okay, उनकी कुर्सी नहीं जानी चाहिए, nothing else. So they did not bother कि क्या अच्छा है क्या बुरा है. सो इसको सिर्फ वो एक कंपटीशन के लिए की तरह लेते हैं, एंड दिस स्प्रेड द करप्शन. ठीक है, करप्शन बहुत ज़्यादा फैल रही है. आई होप यू नो द मीनिंग ऑफ करप्शन. करप्शन पैसा ले दे के जो भी काम करना, ठीक है, इलीगल वे. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज ऑर्डिनरी पीपल डू नॉट नो what is good for them, so they are unable to decide what is good or bad. Okay, most of the peoples, they came from the higher societies, like abhi ek koi prime minister hai, usi ka beta shuru se, wo bhi matlab acche jo kehte hain hum log
वेल सेटल्ड घर है, उसकी सारी फैसिलिटीज में वो पला बड़ा है, और उसी के बाद वही मिनिस्टर बन जाता है. एंड ही और शी इज़ नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द कंडीशन ऑफ द पब्लिक. ओके, सो हाउ कैन दे अंडरस्टैंड द सॉरो एंड जॉय एंड द फीलिंग्स ऑफ पब्लिक. सो ऑन दैट टाइम दिस कंडीशन इज गिव अ बैड इन्फ्लुएंस ऑन द सोसाइटी. ओके, सो ऑर्डिनरी पीपल, ज़्यादातर जो लोग होते हैं, दे डोंट नो वट इज़ गुड फॉर दैम, एंड सो दे आर अनएबल टू डिसाइड वट इज़ गुड और बैड. एंड यहाँ पे हम लोग ये कह सकते हैं इसकी जो ये मैंने आपको पर्सनली अपने बेस के बताया कि ये भी हो सकता है, बट इसका जो ओरिजिनल मीनिंग है दैट इज़ कि जो बहुत सारे हमारी सोसाइटी में लोग होते हैं, दे आर नॉट एजुकेटेड, दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन द पोलिटिकल पोलिटिकल नॉलेज. ओके, एंड दे डोंट नो कि विच रिप्रेजेंटेटिव इज़ अ गुड फॉर सोसाइटी, विच रिप्रेजेंटेटिव इज अ गुड फॉर देम. तो वो डिसीजन ही नहीं ले पाते कि किसको उनको वोट देना चाहिए, किसको नहीं देना चाहिए. तो दिस इज ऑल्सो अ ड्रॉबैक ऑफ, दिस इज ऑल्सो अ डीमेरिट ऑफ डेमोक्रेसी. ओके, सो इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस द मेरिट ऑफ डेमोक्रेसी. आई होप यू अंडरस्टैंड. थैंक यू सो मच.